एक रेलवे स्टेशन पर एक ट्रेन कई दिनों से खड़ी थी। एक बड़ा कबूतर आया और उसने उस ट्रेन पर अपना घोंसला बना लिया। उसी घोंसले में उसने अंडे दिए। कुछ दिनों बाद अंडों से चूजे निकल आए। कबूतर बहुत खुश था। एक दिन कबूतर दाना लेने गई। तभी अचानक ट्रेन चल पड़ी और काफी दूर निकल गई। जब कबूतर वापस लौटी तो देखा कि ट्रेन अब वहां नहीं थी। वह घबरा गई और अपने बच्चों को चारों तरफ ढूंढने लगी। ट्रेन जा चुकी थी। कबूतर उदास होकर एक पेड़ पर बैठ गई। तभी वही ट्रेन वापस उसी स्टेशन पर आ गई। कबूतर की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। उसने पेड़ पर ही नया घोंसला बना लिया और फिर वो रोने लगी। और आप अब तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो